नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आऊँ जो सेट्रिज सिरप के बारे में और सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन के बारे में। दोस्तों, जो सेट्रिज सिरप और सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन उसकी मैं पूरा जानकारी दूंगा। दोस्तों, ये खास कर बच्चे के लिए जो बनाए गए हैं बेहतरीन सिरप है। दोस्तों, ये जो सेट्रिज और सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन सिरप के बारे में पूरा जानकारी दूंगा। अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं करते सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरा जो पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, बात करते हैं सेट्रिज सिरप के बारे में। इसका जो प्राइस रखा गया है जो 39 रुपीज़ का जो प्राइस रखा गया है। दोस्तों, ये किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। दोस्तों, ये जो अल्केम कंपनी प्रोडक्शन करती है जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों, बात करते हैं इसके लाभ के बारे में। जो पहला जो नंबर पर आता है एलर्जी, दूसरा नंबर पर सर्दी जुकाम, तीसरा नंबर पर जो कफ, नाक बहना और खुजली। ये जो मेडिसिन सेट्रिज सिरप आप बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों, जो शाम के वक्त बच्चे को ज़्यादा छींक होती है, जो नाक बहना और सर्दी जुकाम लगा रहता है। दोस्तों, ये आप बच्चे को खाली पेट जो शाम को दे सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा इसके भी और बहुत सारी जो प्रॉब्लम सॉल्व करती है, जैसे कि खुजली होना शरीर में, ये भी बहुत ही दूर कर सकती है जो सेट्रिज सिरप। हालांकि अगर किसी तरह का आपका बच्चे में कोई शरीर में कोई चीज़ निकला हुआ है तो आप ज़रूर डॉक्टर से परामर्श करें, उसके बाद इस मेडिसिन को दे सकते हैं। दोस्तों, ये जो सिरप का मेन जो प्रॉफिट है जो कि एलर्जी एक प्रकार की त्वचा की प्रतिक्रिया होती है जो आमतौर पर किसी विशेष भोजन, कपड़े या जो ड्रग्स आदि जैसे पदार्थ के खिलाफ अपना रिएक्शन देती है। एलर्जी उत्पन्न करने वाले पदार्थ एलर्जिन होती है जो शरीर से बाहर की वस्तुओं से बनती है। एलर्जी बहुत आम होती है, विशेष रूप से जो बच्चे में देखने को मिलती है। कुछ बच्चे में उनके बड़े होने के साथ साथ उनके एलर्जी भी गायब हो जाती है, लेकिन कुछ बच्चे में यह लंबे समय तक रहती है। दोस्तों, मेरी सलाह कि अगर बच्चे को एलर्जी है तो इसे ज़रूर आप दे सकते हैं। ये बहुत लाभदायक सिरप है। दोस्तों, बात करते हैं सिनारेस्ट प्लस सस्पेंशन के बारे में। दोस्तों, ये 60 ml में डब्बे में आता है। इसका प्राइस के बारे में बात करें जो इसका 81 रुपीज़ का जो प्राइस कंपनी ने रखी है। दोस्तों, ये सेंचर फार्मास्यूटिकल जो प्रोडक्शन करती है जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। कंपोजिशन के बारे में बात करें जो पैरासीटामोल और फिनेलिफेराइन एंड जो क्लोरोफेरामाइन इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों, इसके लाभ के बारे में बात करें, पहला नंबर पर बुखार, दूसरा नंबर सिर दर्द और तीसरा नंबर पर मुंह की बदबू, चौथा नंबर पर एलर्जी, पांचवा नंबर पर सर्दी जुकाम, नाक बहना, खुजली, कफ, फ्लू, जो धूल से एलर्जी होती है और जो शरीर में दर्द होती है। हालांकि अगर आपको खांसी कम है, इसके जो काम करती है सिनारेस्ट प्लस, जोड़ों में दर्द, मांसपेशी में दर्द, दांत में दर्द, डेंगू बुखार, जो मलेरिया, इसी तरह दोस्तों बहुत सारी जो डिजीज में ये काम देती है। दोस्तों, ये मेडिसिन आप घर में ज़रूर रख सकते हैं और अपने बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों, मेरी सलाह कि ये जो दोनों मेडिसिन मैंने आपको बताया, इस मेडिसिन को देने से पहले आप ज़रूर अपने डॉक्टर से दिखाकर अपने बच्चे से देना चाहिए, ताकि आपका बच्चे का जो डोज वजन के अनुसार, बच्चे के एज अनुसार डॉक्टर लोग ठीक से प्रेस्क्राइब कर सके। दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें, जो साइड इफ़ेक्ट्स जो दोनों सिरप के बारे में, जो जिम चलाना, उल्टी जैसे महसूस होना और कब्ज जैसी और वॉमिटिंग भी हो सकती है। दोस्तों, लेकिन ये 99% चांस कम होती है। इसे लेने के तरीके जो सिनारेस्ट प्लस की दिन में 2 बार खाने के बाद आप ले सकते हैं। इसका जो कोर्स है 7 दिन,
7 दिन तक इस दवा को लिए आप सही जो इसका रिजल्ट मिल सकता है। दोस्तों, जो सेट्रीज के बारे में बात करें, आप 7 दिन सेट्रीज जो शाम के बाद ले सकती है खाली पेट। दोस्तों, ये थी मेरे कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।